बस स्टैंड पर एक पुरानी बस कई दिनों से खड़ी थी। एक नन्ही चिड़िया ने उसकी खिड़की में तिनकों से घोंसला बना लिया। कुछ ही दिनों में अंडे आए, फिर उनसे छोटे छोटे बच्चे निकल आए। चिड़िया हर सुबह दाना लाती और उन्हें खिलाती। एक दिन वह पानी लेने उड़ गई। तभी अचानक बस का इंजन चालू हुआ और बस स्टैंड से निकल गई। चिड़िया लौटी तो बस वहां नहीं थी। वह घबराकर चारों तरफ उड़ने लगी। थक कर वह बिजली के तार पर बैठ गई। थोड़ी देर बाद वहीं बस वापस आकर रुकी। चिड़िया खुश हो गई। उसने बच्चों को देखा और इस बार पास के पेड़ पर नया घोंसला बना लिया। फिर कैमरे की तरफ देखकर बोली, कहानी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।